नमस्कार दोस्तों, इजी इलेक्ट्रिक ज्ञान यूट्यूब चैनल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों आज हम एलईडी टीवी के बारे में आप लोग को बताएंगे, जो कि ये सैमसंग कंपनी का एलईडी टीवी है। इसमें प्रॉब्लम है कि पिक्चर का क्वालिटी जो है बिल्कुल सही है, पिक्चर सही दे रहा है, लेकिन साउंड बिल्कुल नहीं आ रहा है। देख रहे हैं यहाँ टीवी का साउंड मैंने फुल रखा है, और उसके बाद में सेटअप बॉक्स जो डीटीएच है, डीटीएच का भी साउंड मैंने फुल कर दिया है और टीवी का भी साउंड फुल कर दिया है। फिर भी क्या है कि साउंड थोड़ा सा भी साउंड नहीं आ रहा है। तो आज इसके बारे में हम आप लोग को बताएंगे कि इसको कैसे ठीक करना है। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखना चाहते हैं तो आप कहीं जाइएगा मत, इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और अभी तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। लास्ट में मेरा वीडियो यदि अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमको करना क्या होगा, सबसे पहले हम सेटअप बॉक्स दूसरा चेंज करके देख लेंगे। सेटअप बॉक्स में क्या होता है कि जो कार्ड होता है, कार्ड में साउंड आईसी एक लगा रहता है। साउंड आईसी भी ख़राब होने की वजह से ऑडियो नहीं दे पाता, तो उसके वजह से टीवी में साउंड का प्रॉब्लम आ सकता है। तो यहाँ टीवी से ही प्रॉब्लम है। तो टीवी को खोलने के लिए हम क्या करेंगे कि केवल ऊपर का कैबिनेट खोलना है। तो इस कैबिनेट को केवल हमको खोलना है। इसमें कुछ स्क्रू कसा हुआ है, तो चलिए स्क्रू को खोलकर और ऊपर का कैबिनेट को हम आराम से खोलते हैं। तो यहाँ स्क्रू मैंने खोल दिया और ये रहा कैबिनेट। अब कैबिनेट को चलिए इस तरह से आराम से हम रख लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें हम क्या चेक करेंगे कि यहाँ देख रहे हैं दोनों साइड में स्पीकर लगा हुआ है, लेफ़्ट और राइट के लिए। एक लेफ़्ट के लिए है और एक राइट के लिए है। तो सेटअप बॉक्स में जो दो ऑडियो केबल आता है, एक वाइट कलर का एक रेड कलर का, तो उसी तरह से इसमें भी लेफ्ट और राइट ऑडियो के लिए है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, मल्टीमीटर से है या डीसी टेस्टर से स्पीकर को चेक कर लेंगे। तो देख रहे हैं नहीं बता रहा है, इसको बताना चाहिए स्पीकर को। यहाँ डीसी टेस्टर जो है जलना चाहिए। जो यदि मल्टीमीटर है तो मल्टीमीटर का लीड भागना चाहिए। तो यहाँ कोई भी शो नहीं कर रहा है, डीसी टेस्टर नहीं जल रहा है। तो यहाँ सिंपल के लिए हम एक नया स्पीकर लिए हैं। देख रहे हैं ये बता रहा है, इसका जो टेस्टर है जल रहा है। तो ये जो स्पीकर है नया है। तो अब हम क्या करेंगे कि इस दोनों स्पीकर का मेन लीड निकाल कर और इस नया वाला स्पीकर का लीड जो है लगाकर हम पहले चेक कर लेंगे कि इसका आईसी जो है सही है कि नहीं है। तो चलिए हम इस स्पीकर को लगाकर चेक कर लेते हैं। तो इसमें सप्लाई दे दिए हैं। देख रहे हैं दोस्तों ऑडियो आ रहा है, साउंड जो है स्पीकर से दे रहा है। तो उसी तरह से हम दूसरा जो मान लीजिए लेफ़्ट है तो राइट वाला में लगा लेंगे। अब यहाँ सेटअप बॉक्स का जो ऑडियो वाला लीड है इसको चेंज करना पड़ेगा। चलिए इसमें लगाकर चेक कर लेते हैं। देख रहे हैं दोस्तों इसमें भी साउंड दे रहा है। तो दोस्तों आप लोगों को पता चल गया होगा कि जो साउंड है, साउंड का प्रॉब्लम कहाँ से है। अब इस स्पीकर को रिपेयर करना हो तो रिपेयर करने के लिए एक छोटा सा वीडियो है, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं। स्पीकर ख़राब हो गया तो उसे आप वीडियो के माध्यम से रिपेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो मेरा कैसा रहा आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अभी तक मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक चलते हैं दोस्तों। जय हिंद।